दोस्तों, आज मैं आपको बताना चाहती हूँ कि किस तरह से हम घर पे ही होम रेमेडी से हम हेल्थ को सुधार सकते हैं। यही मैं टिप्स देना चाहती हूँ। मैं उसकी एक तो टिप दिखाऊंगी डेमो करके कि किस तरह से हम आसानी से घर पे ही फ्रेश फील कर सकते हैं टी से। अ, चाय जो है बहुत जन को पसंद है, लेकिन अच्छी बात नहीं है कि बार बार पीना नहीं चाहिए हमें, ये तो हमें पता ही है। लेकिन फिर भी हम सभी लोग चाय तो पीते ही हैं। सो इसके वजह से गाइस क्या होता है, चाय पीने से उनको आदत जो है जाती ही नहीं, छूटती नहीं है। और डॉक्टर भी मना करते हैं कभी कभी कि ज्यादा शुगर होने से चाय नहीं पीना चाहिए। सो मैं यही टेक्निक आपके पास लाई हूँ कि किस तरह से हम परफेक्ट चाय बना के घर पे ही पी सकते हैं। और इवन डॉक्टर भी मना नहीं कर पाएगा। डॉक्टर भी चाहेंगे कि इस तरह से चाय जरूर पीनी चाहिए। सो मैं यही कहना चाहती हूँ कि उसमें हम जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज करेंगे घर का ही किचन का यूज करेंगे, और उससे हमारा हेल्थ भी बहुत ही इम्प्रूवमेंट होगा। जितना भी होता है अपना वेट लॉस, वेट पुट ऑन होता है, वो सब वेट लॉस में हो जाएगा। गाइस, जब भी हमें चाय पीनी है सो इस तरह से बना के पीजिएगा। सो डेफिनेटली आपको फ्रेश फील करेंगे, इम्प्रूवमेंट भी होगा आपका बॉडी का, जो है जितना भी आपका डिजीज होता है रिड्यूस होगा वो सब। और पीना आदत भी तो नहीं छोड़ते हम लोग। सो इसके वजह से ऐसी चाय जो है हम बार बार पी सकते हैं। बार बार मीन्स इतना भी नहीं ज्यादा कि खाना पीना छोड़ के सब सिर्फ चाय में ही लगे रहिए, ऐसा मत कीजिए। सिर्फ 2 या 3 टाइम दिन में ले सकते हैं चाय, नॉर्मल चाय हो या ऐसी मसाला चाय। लेकिन नॉर्मल चाय तो प्लीज अवॉइड ही कर दीजिए, बहुत ही हानिकारक होता है ऐसी चाय। क्योंकि मैंने बहुत जन को देखा है किस तरह से चाय बनाते हैं वो। गाइस, ऐसी चाय मत बनाइए कि शुगर ज्यादा डालते हैं, चाय की पत्ती भी डालते हैं और ऐसे ही पीते हैं। ऐसी चाय बहुत ही हार्मफुल है अपने लिए, इसके लिए सभी लोग मना करते हैं, डॉक्टर्स भी मना करते हैं। लेकिन गाइस, आप ऐसी चाय जैसे मैं बनाऊंगी आज, उस तरह से चाय आप देखेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे। और जितना चाहिए उतना पी सकते हैं आप, नॉर्मल से 2 या 3 बार दिन में। और इससे क्या होता है, घर के ही रेमेडी से हम यूज करेंगे तो टेक्निक से, हमारा हेल्थ भी अच्छा इम्प्रूव होता है। जब भी हमें कुछ भी सर दर्द वगैरह होता है तो बहुत मैंने देखा है कि टैबलेट्स लेते हैं, बाम लगाते हैं। बहुत ही हानिकारक है वो सब, सर दर्द के लिए तो बहुत ही डेंजर है वो टैबलेट्स जो आते हैं सर दर्द के लिए। वो प्लीज गाइस अवॉइड कर दीजिएगा जितना हो सके उतना, और घर का ही टेक्निक यूज कीजिएगा इस तरह से। कुछ भी हो आपके पास नॉलेज, हमारे बड़ों से भी आता है हमें नॉलेज कि ऐसे पीनी चाहिए, वो खाना चाहिए, घर का ही रेमेडीज से वो सिखाते हैं, वही यूज कीजिएगा। मैं भी यही ज्यादा बिलीव करती हूँ, घर का ही। क्योंकि मेडिसिन तो हमें सभी को पता है बहुत ही डेंजर है। पहले तो हमें बहुत ही जल्दी से क्यूर कर देता है, लेकिन बाद में उसका कुछ ना कुछ असर साइड इफेक्ट होता ही है हमारे बॉडी के अंदर। इसके लिए गाइस मैं कहती हूँ कि मेडिसिन जितना हो सके उतना अवॉइड कर दीजिएगा, और जितना हो सके उतना घर का यूज कीजिएगा रेमेडी से। इस तरह से बच्चों को भी सर्दी जुकाम कुछ भी हो, घर का ही पहला तुरंत ही आप स्टार्ट कर दीजिएगा ट्रीटमेंट। ये घर का जो ट्रीटमेंट होता है बहुत ही स्लो होता है, लाइक आयुर्वेदिक। मैं एक्सेप्ट करती हूँ कि आयुर्वेदिक स्लो होता है, लेकिन बेनिफिट बहुत ही अच्छा होता है, इसका रिजल्ट अच्छा आता है। इसके लिए गाइस आप जितना हो सके उतना घर का इस्तेमाल कीजिए।
और थोड़ा भी आपको लगा कि सर्दी हो जाएगा, मुझे सर दर्द है लाइटली अ लिटिल बिट, सो यू हैव टू स्टार्ट इमीडिएटली अ लिटिल बिट, कुछ ना कुछ ले सकते हैं घर का ही। ये इतना ज्यादा होने तक आप इंतजार मत कीजिएगा, इससे बहुत ही फिर समय लगता है रिकवरी होने के लिए घर की रेमेडी से, और हम बाहर का ही यूज कर लेते हैं उस समय। सो यही हानिकारक होता है बाद में फ्यूचर में। सो जितना हो सके हम घर का ही कीजिएगा। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ, डेमो दिखाऊंगी कि किस तरह से हम घर का ही चाय को रेमेडी में बदल सकते हैं। घर के किचन के सामान से ही, मसाले से ही हम बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं। थोड़ा सा उससे समय वगैरह तो लगेगा, ये सब डालना समय, बस कुछ सब निकाल के लेकिन मैं तो कहती हूँ जितना भी चाहिए उसकी टी के लिए सामग्री चाहिए, जो सामग्री होता है वो एक डब्बे में इकट्ठा कर लीजिए, उसी में पूरा भर लीजिए और फ्रिज के अंदर रख दीजिएगा। जब भी आपको चाय पीना मन करेगा वो सब निकाल के आप आसानी से चाय बना सकते हैं इस तरह से। ओके, लेट्स सी हाउ टू डू चाय। हमें मसाला टी बनाने के लिए सामग्री चाहिए, छोटे इलायची, लवंगा, क्लोव और एक टुकड़ा कार्डमम पीस, दालचीनी और 4 पिपर, काली मिरी 4 और थोड़ा सा अदरक छोटा सा पीस लिया था मैंने, कूट के लिया है, और 1 स्पून शुगर। और जितना हमें टी चाहिए उससे थोड़ा सा कम पानी लेना है हमें बस। और इस कप के हिसाब से मैं आपको बताना चाहती हूँ, एक मेजरमेंट कप है, सो इससे मैंने थोड़ा सा कम पानी लिया है। और 1 कप के लिए मैंने सामग्री ही दिखाया है आपको। सो 1 कप से कम पानी लेते हैं। इसे थोड़ा बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। गैस पानी बॉईल हो रहा है, देख सकते हैं बबल्स आ रहा है। और मैंने ½ टीस्पून चाय की पत्ती ली है, क्योंकि इस तरह से करेंगे तो पहले ही हम बॉईल करके लेंगे तो पानी जितने भी हमारे इंग्रेडिएंट्स के होते हैं चाय पत्ती की, फ्रेश यूज करना चाहिए। और उसके ज़्यादा बॉईल करने से भी फ्लेवर चला जाता है, इसके लिए मैंने पहले ही बॉईल करने के लिए कहा है पानी। और अब हम इसमें मसाले डालेंगे थोड़े थोड़े, और चीनी जो है मैं बाद में डालूंगी, क्योंकि गाइस चीनी पहले डालने से बहुत ही चीनी लगती है, ये बात ध्यान में रख लीजिएगा आप। और बाद में लास्ट में आप चीनी मिला के चाय पीनी चाहिए कभी भी। करीब 2 मिनट हो चुके हैं, मैंने इसको बॉईल किया है अच्छी तरह से पानी में ही सब मसाले। और अब गाइस जिस मेजरमेंट से मैंने पानी लिया था उसी कप से आप ½ कप दूध लेंगे। क्वांटिटी जो है याद रख लीजिएगा बराबर, क्योंकि नहीं तो कम ज्यादा हुआ तो भी चलेगा, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जिनको लगता है कि अच्छा स्वादिष्ट चाहिए हमें चाय, सो उनके लिए मेजरमेंट से ही बेटर है। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा गाइस, तब आपको पता चल जाएगा कि ये अच्छी तरह से हमारी चाय बन चुकी है। आप देख सकते हैं कि
अब मलाई जो है बाहर ऊपर आ चुकी है इस तरह से। सो आप समझ सकते हैं कि इस तरह से आने के बाद हमारी चाय जो है रेडी है। सो इस तरह से आना चाहिए उसके ऊपर मलाई, तो तब जाके हमारी चाय जो है बहुत ही स्वादिष्ट मसालेदार बनेगी। दूध डालने के बाद मैंने और 2 मिनट इसे बॉईल किया है। देख सकते हैं अच्छी तरह से गाढ़ी हो चुकी है, थिक हो गया मेरा चाय। तो अब हम इसे इस कप में लेंगे। गैस को मैं ऑफ कर देती हूँ। और अब हमें लास्ट में इसमें चीनी मिलानी है, ठीक है। क्योंकि ये गरम है, बहुत ही गरम है, तो इसके लिए आसानी से घुल जाएगा, मिक्स हो जाएगा। चाहिए तो आप पाउडर शुगर भी ले सकते हैं, घर पे बना के एक डब्बे में स्टोर कर लीजिएगा। और जब भी आपको चाहिए इस तरह से आप तुरंत ही बना सकते हैं आसानी से, और शुगर भी घुल जाएगा। कि इस तरह से चाय बना के पीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल होगा आपके लिए। जब भी आपका सर दर्द वगैरह होगा तो इमीडिएटली चला जाएगा। मैं भी ऐसे ही करती हूँ, चाय पीती हूँ, लेकिन इस मसाले चाय को ही पीती हूँ, मैं नॉर्मल चाय नहीं पीती। प्लीज आप भी मत पीजिएगा। इस तरह से पियेंगे तो ये मसाले से जो है आपके बॉडी के अंदर जाके अच्छा सा एक्सरसाइज हो जाएगा, और जितने भी है आपके पेन बॉडी के वो सब चला जाएगा। सच में गाइस बना के देखिए एक बार ये जरूर, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही पीती हूँ, इसके लिए मेरे एक्सपीरियंस से कह रही हूँ कि जब भी सर दर्द होगा, सो किसी को तबीयत ठीक नहीं रहती, सो उस समय भी आसानी से इस तरह से बना के घर पे ही दीजिएगा। ये सारे मसाले आपको पता है बेनिफिट कैसे होते हैं इसके, हम सभी को पता है गाइस। मसाले बहुत ही अच्छी है हमारे हेल्थ के लिए, अदरक वगैरह, लौकी, काली मिरी, कितना अच्छा है हमारे सर दर्द के लिए और खांसी कफ के लिए, सब कुछ चला जाएगा। बच्चों को भी आप पिला सकते हैं बहुत ही आसानी से, बच्चों को बहुत ही अच्छा लगेगा चाय इस तरह से पीने से। और बड़ों को तो जिनको बहुत ही चाय पीने की आदत है वो तो प्लीज अवॉइड ही कर दीजिए उस नॉर्मल चाय को। और एक बात ध्यान में रख लीजिएगा कि इस तरह से चीनी जो है पहले बिल्कुल मत मिक्स कीजिएगा। उससे क्या होता है, चाय की चाय पत्ती होती है, मसाले होते हैं, उस समय बॉईल होता है, तो वो सारे इंग्रेडिएंट के साथ ये शुगर भी हमें क्वांटिटी ज्यादा लगता है उस समय। सो इसके लिए वो ज्यादा क्वांटिटी शुगर लेना तो बहुत ही हार्मफुल है, हम सभी को पता है। सो इस तरह से लेंगे तो आप आसानी से चाय भी आराम से चाय पी सकते हैं, और चीनी भी बहुत ही कम लगती है इसमें। सो गाइस आप हो सके तो पाउडर शुगर भी बना लीजिएगा, पाउडर भी आराम से घुल जाएगी, मिक्स हो जाएगा। और गरम गरम चाय भी आप पी सकते हैं, मज़े ले सकते हैं। और ये बात ध्यान में रख लीजिएगा, ये सिर्फ सर्दी के समय पियेंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि समर सीजन में बहुत ही सन के वजह से हमें बहुत ही हीट होता है ऑलरेडी अपना बॉडी के अंदर। और ये सारे मसाले उस समय भी बहुत ही अच्छा है पीने से। लेकिन थोड़ा 3 टाइम पीने वाले 1 या 2 टाइम पी सकते हैं, लेकिन ज्यादा भी मसाले हीट हो जाएगा अपना बॉडी को। सो मेन जितना हो सके आप सर्दी के समय, तो जैसे ही स्टार्ट होगा विंटर सीजन, रेनी सीजन, उससे पहले आप ऐसे ही हर रोज पीजिएगा जब तक समर सीजन नहीं आता है। गाइस सच में बोलती हूँ कि आपको कुछ भी डिजीज नहीं आएगा, आपको सर दर्द, सर्दी, जुकाम, बुखार कुछ भी नहीं आएगा इससे। और आप आसानी से घर पे ही स्वस्थ तंदुरुस्त रह सकते हैं। लेकिन ध्यान में रखिएगा,
और एक बात कि आप जितना हो सके उतना एक्सरसाइज भी कीजिए, बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी है एक्सरसाइज भी। जितने भी हमारे होते हैं बॉडी के, गाइस अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर भेजिएगा, मुझे बहुत ही खुशी मिलेगी। और भी मैं आपको अच्छी अच्छी टिप्स जरूर दूंगी, इस तरह से कैसे ही घर पे हम सुधार सकते हैं हमारे हेल्थ को। सो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर भेजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, मेरे आने वाली और भी अच्छी टिप्स को आप जान सके। सो बाय।